ए छोटा पैकेट इधर आ, नाम बताओ। Hi, this is Princy Mittal. My name is Kanika Vyas. Hi guys, I'm Utkarsh Kumar Singh. Hello, my name is Rishita. Hi, this is Kanishka Maheshwari. Hi guys, this is Rahul Jain. Hello guys, my name is Rohit Meena. Hello everyone, myself Ashish Kumar. Hey guys, I'm Gaurav. Hello everyone, this is Yadavendra Kumar Meena. Good evening everyone, my name is Dishant Tarjangid. इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच को हिंदी में इलेक्ट्रॉनिक्स और संचारिक इंजीनियरिंग कहते हैं। अरे कितनी औसम है यार। Okay, my branch in Hindi. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। What is civil in Hindi? स पे छोटी की मात्रा, व पे छोटी की मात्रा, ल। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? ब्रांच हिंदी में संगणक विज्ञान अभियांत्रिकी। मजा आया। सही में सबसे पहले अपने सभी गुरुजनों के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लूंगा। बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। घूमेंगे फिरेंगे नाचेंगे गाएंगे ऐश करेंगे और जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। बंक नहीं किया लाइक स्कूल में कभी, तो बंक करना है। और मैंने सुना है कॉलेज के आसपास काफ़ी सारी जगह है, तो एक्सप्लोर भी करना है उनको। The very first thing is I will thank college कि उन्होंने कॉलेज खोला और हमें मौका दिया कॉलेज में आने का, हमें कॉलेज लाइफ जीने का। चुप हो जा, सातवीं फेल। ऑफलाइन कॉलेज खुलेंगे जब देखेंगे, अभी तो बस यही है कि ऑफलाइन कॉलेज खुल जाए जल्दी से। और Is it your dream college? Yes. अरे कहना क्या चाहते हो? ड्रीम कॉलेज तो लाइक ऑब्वियसली नहीं है। गजब बेइज्जती है। नो। ओवर एक्टिंग की औलाद। एब्सोल्युटली यस। RTU बेस्ट है और यही मुझे चाहिए था और वही मुझे मिला। सीनियर्स के साथ इंटरेक्शन तो अच्छा था, जितना सुना था उससे ज़्यादा अच्छा था। हाँ, अभी तक जितने भी सीनियर्स से मिले हैं, जितने भी सीनियर्स से ऑनलाइन कॉन्वर्सेशंस हुई हैं, वो काफ़ी अच्छी थी। सीनियर्स आर वेरी स्वीट। Awesome. अच्छा लगा काफ़ी बात करके उनसे। They were very nice. Very nice, yeah. Like. क्रश सबकी होती है, बस बताता ही कोई नहीं। सभी के पास है, सब छुपा के रखते हैं, देता कोई नहीं। Yeah, I do have like हमारी ब्रांच में ही है। नाम तो नहीं बताऊंगा, लेकिन वो ऐसे गूगल मीट पे ऐसे गोल गोल आइकन बना हुआ आता है, बस इतना ही पता। झूठ बोल रहा है। ऐसा है, अभी तक जितनी भी लड़कियों से इंटरेक्शन हुआ है सभी मेरे को भैया मान चुकी है, अब आगे कुछ नहीं है बताने लायक। बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। ब्रो, आई एम फ्रॉम सिविल डिपार्टमेंट। हमारे डिपार्टमेंट में लड़कियां हेलिस कॉमेट की तरह होती है, 75 ईयर्स में एक बार। अगर हम करें तो करें क्या? ऑकवर्ड मोमेंट तो ये था, शिवलाल सर की क्लास में मेरा माइक ऑन हो गया था, तो सबको मेरी आवाज़ जो बैकग्राउंड में चल रही थी वो सब सुनाई दे रही थी। जब टीचर्स वीडियो ऑन करने को बोलते हैं, बिकॉज ऐसा कभी नहीं होता कि हम लोग प्रिपेयर होके बैठ रहे हैं, बिल्कुल मतलब कभी चद्दर में तो कभी कौन सी ड्रेस में ऐसे बैठे होते हैं कि वीडियोस ऑन भी नहीं कर सकते हम लोग। माइक ऑन हो गया गलती से और मैं क्या एक रूम में बैठा हुआ था और गाना गा रहा था, तो मैम ने एकदम चिल्लाई, कौन है ये? फिर मैं क्या करता, मैंने एकदम लेफ्ट कर दिया और क्या। भाई कैसी लगी आगे स्वाद? बार हमारी क्लास में एक लड़के का माइक ऑन रह गया था एंड ही वाज लिटरली फाइटिंग विद हिज मदर। देवी देवता
अब लड़के और लड़की में जो दिख जाए वो ही देख लेते हैं उसे। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो? तो रुको जरा, सब्र करो। क्या है, सबके अलग अलग वो है, मैं भी वही हूँ। I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the back, legacies. Their smile, because as I'm a fun-loving person, I also like the company of such people. अब ऐसे फर्स्ट थिंग जो हम देखते हैं मतलब अपोजिट जेंडर में फोटोज के लुक्स ही होते हैं ऑब्वियसली। Yeah, boy. I have not chosen RTO quota. RTO quota choose me. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time. UDRTU is an eminent and an affiliating government university for technical education. माँ पापा की वजह से और थोड़े सर्कमस्टांसेस ऐसे थे कि इसी कॉलेज में रहना पड़ा। इंजीनियरिंग कॉलेज है और इंजीनियरिंग करना था बस बचपन से, इसलिए ये राजस्थान का टॉप कॉलेज है, टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज है, तो इसलिए इसको चूज़ करना बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि ज़्यादातर लोग इसी को चूज़ करेंगे। सीनियर्स लाइक हमारे बहुत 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 ज़्यादा अच्छे हैं। जैसे नमन बॉस को ही देख लो, मतलब इतना कुछ कर रहे हैं वो हमारे लिए। इट्स ऑल गुड। ओपिनियन तो बहुत अच्छे हैं क्योंकि सीनियर्स ने अभी तक तो काफ़ी हेल्प की है, हर चीज़ में हेल्प की है और काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन भी रहा है। लगभग मैंने मीटिंग्स अटेंड की हैं, सभी सीनियर्स बहुत बढ़िया हैं, जैसे नमन बॉस, हर्षित बॉस, ऋत्विक बॉस, सागर बॉस, सबसे हमने बात की है, सब अच्छे सीनियर हैं। 3rd ईयर, 2nd ईयर, 4th ईयर सभी के सीनियर से मेरी बात हुई है, सब अच्छे सीनियर्स हैं। चल बस, रुलाएगा है क्या? Which awkward activity you want to do in college? Ragging of seniors. कुछ पूछा मैंने कुछ? That is that sudden and random dance. मुझे किसी लव बर्ड को छेड़ के भाग गया। I'm not interested. I'm not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है। No talks, doing great job. Keep it up. My opinion about No Talks is I feel amazing working with them and working for them, and I genuinely thank our senior Naman Paliwal for this to give us the chance. Thank you. You guys are doing a great job. आप ऐसे फ्यूचर में भी ऐसे ही अच्छे प्रोजेक्ट लाते रहिएगा और हमें आपके साथ काम करने का मौका देते रहिएगा। थैंक यू। और नो टॉक्स काफ़ी हेल्पफुल है, इसकी मैंने वीडियोस देखी है, इसमें हम अपने सीनियर्स के काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ है, क्लब्स के बारे में है, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कॉलेज से रिगार्डिंग इसमें, तो काफ़ी अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू है इसमें। और नो टॉक्स जैसा कि इवेंट्स कराता रहता है, काफ़ी सारे प्रोग्राम्स आते रहते हैं, तो उसमें स्टूडेंट्स को मौका मिलता है कि वो अपनी बातें रखें या फिर अपने व्यूज़ एक्सप्रेस करें, जैसा कि मुझे आज बॉस ने दिया है यहाँ पे बोलने का। तो बस थैंक यू। My opinion about No Talks is they are doing actually a great job. They started the Hustler Talks on YouTube, which is very inspiring, a very nice show. I personally love the No Talks. They are doing very fine, very good. I appreciate all of them. Thank you.